अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आपका भाई मोहम्मद शर्जील इलेक्ट्रिक राई से तमाम भाइयों को अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। जो भाई ने वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन तमाम मेरे दोस्तों तक पहुँचता रहे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ, जिसमें जो मेरा टॉपिक है वो मिनी फ़ैन की जो फिटिंग है उसके बारे में है कि आप बहुत ही लो बजट में अपना बहुत ही अच्छा मिनी फ़ैन तैयार कर सकते हैं जो 12 वोल्ट पे चलता है। इसके लिए जनाब वाला हमारे पास ये एक 12 वोल्ट की मिनी मोटर है, हाई स्पीड 12 वोल्ट 555 हाई स्पीड है, 100% जनाब वाला कॉपर है, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। उसके लिए हमारे पास एक 12 वोल्ट का चार्जर है, एक किसी भी किस्म की लोहे वाली टीन पैक हो या कोई डब्बी हो वो आपके पास हो। ये जनाब वाला इसके जनाब वाला जो हमने पर बनाने हैं ये पर हैं, तो ये स्टैंड के लिए उसकी पत्ती है, ये फोम है एरोफ्लेक्स कटर प्लास। बाकी आपको बताते हैं कि किस तरीके से हम इसे तैयार करेंगे। सबसे पहले हमारे पास ये एक टीन है, टीन पैक हो कोई भी किसी भी चीज़ का। ये हमारे पास एक वेजिटेबल का जनाब वाला जो बीज था उसका ये 3 डब्बा है। सबसे पहले हमने इसका जो सेंटर है, सेंटर में एक सुराख निकालना है जिस जगह से हमारी मोटर का जो रूटर है ये चीज़ ये बैर की तरफ आएगा, जिस जगह पे हम इसके ब्लेड पर लगाएंगे। दूसरे नंबर पे साइडों से 2 सुराख करेंगे जिस जगह से हमारा जो एंगल होगा वो फिट होगा। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ये देखें जनाब, ये सेंटर वाला सुराख हो गया, ये हमारे साइडों वाले सुराख हो गए। अब आपको फिटिंग करके दिखाते हैं।